मैं पूरी ताकत से इसे खींच रहा हूँ लेकिन ये पार्किंग से हिल भी नहीं रहा है। आज वर्कशॉप में आई है पजेरो फुल्ली ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, V6 पेट्रोल इंजन है। इसमें दो प्रॉब्लम है। पहला प्रॉब्लम तो ये है कि जो गियर सिलेक्टर है किसी भी गियर में शिफ्ट नहीं हो रहा है, वो पार्किंग में जा करके फंस गया हुआ है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी जब पार्किंग में है फिर भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम किन किन कारण से हो सकते हैं, कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, आज की वीडियो में समझने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर नवाब और आप देख रहे हो कंप्लीट इंजीनियरिंग। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलो सबसे पहले आपको प्रॉब्लम को दिखाता हूँ। ये देखो गाड़ी का इग्निशन ऑन है और मैंने ब्रेक पेडल को पूरा प्रेस किया है। उसके बाद इस लीवर के सामने छोटा सा लीवर और आता है, उसको मैंने ऊपर प्रेस किया है। अब मैं इसको अपनी पूरी ताकत से पीछे की तरफ खींच रहा हूँ और ये देख रहा हूँ ये पार्किंग से नहीं निकल रहा है। एक तो ये प्रॉब्लम हो गया। दूसरा प्रॉब्लम, इग्निशन ऑन है, अब मैं गाड़ी को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। ये देख रहे हो ये गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। देखो गाड़ी पार्किंग में फंसा हुआ तो समझ में आ रहा है। जब गाड़ी पार्किंग में है इसको स्टार्ट होना चाहिए था। तो ये किस कारण से हो रहा है, इसके पीछे क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। जो इस गाड़ी में प्रॉब्लम हो तो मैं आपको दिखाऊंगा, जो फ्यूचर में इसके साथ में प्रॉब्लम हो सकता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो पहला स्टेप क्या है, आ जाओ उसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो सिलेक्टर लीवर उसके नीचे में देखना है यहाँ पे एक कवर लगा हुआ है। इस कवर को आप नीचे की तरफ ऐसे करोगे तो ये जो आपका कवर है ये हट जाएगा। उसके बाद देखना आपको लेफ्ट या राइट किधर में भी दो स्क्रू मिलेगा, ये दोनों स्क्रू आपको खोल लेना है। देखो इस तरह केस में 70% चांसेस ऐसा होता है कि प्रॉब्लम इस लीवर के अंदर में होता है। तो अभी क्या करेंगे, इस दोनों स्क्रू को खोल लेते हैं। तो अभी मैंने दोनों स्क्रू को खोल लिया है। दोनों स्क्रू को खोलने के बाद जो लीवर का ऊपर वाला हिस्सा है वो इस तरीके से बाहर आ जाएगा। ये देख रहे हो जब हम लोग पार्किंग ब्रेक निकालते हैं तो इसको क्या करते हैं, प्रेस करते हैं। तो ये जो लीवर है क्या करता है, इसके अंदर में देख रहे हो व्हाइट कलर का जो एक वायर लगा हुआ है, इसको नीचे की तरफ प्लास्टिक का वायर है, इसको पुश करता है। तो कभी कभी क्या होता है, ये जो देख रहे हो ना ऊपर का जो हिस्सा है प्लास्टिक वाला, ये आधा पर से टूट जाता है, जिससे क्या होता है ये नीचे की तरफ पुश नहीं होता है और आपका जो पार्किंग ब्रेक है वो रिलीज नहीं होता है। कैसे रिलीज करता है आगे आपको वीडियो में पता चलेगा। तो इसमें क्या हुआ, ये चीज नहीं टूटा हुआ। 70% केस में ये चीज टूटा हुआ मिलता है, जिससे आपका जो पार्किंग ब्रेक है वो रिलीज नहीं होता है। अब दूसरा स्टेप, कभी कभी क्या होता है, ये जो लीवर है देखो यहाँ पे एक प्लास्टिक पैनल है, उसके साथ में कनेक्ट होता है। ये पैनल जब गियर शिफ्ट करते हो ना तो ये पैनल इस तरह से स्लाइड करता है। तो कभी कभी क्या होता है, जो पैनल है प्लास्टिक का होने की वजह से ये पीछे से बेंड हो जाता है, मुड़ जाता है, जिससे ये जो आपका लीवर है वो बहुत ही ज्यादा हार्ड हो जाता है और आपका जो गियर है वो शिफ्ट नहीं होता है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये जो कप होल्डर है इसको आपको पुल करके इस तरीके से आपको पुल करोगे तो ये बाहर निकल जाएगा कुछ इस तरीके से। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दो स्क्रू है, एक इस वाले कॉर्नर पे और दूसरा इस वाले कॉर्नर पे। तो दोनों स्क्रू को आपको खोल लेना है। दोनों स्क्रू को खोलने के बाद जो 4 व्हील ड्राइव का जो लीवर का नॉब है इसको आपको इस तरह से खोल करके बाहर निकाल लेना है। और अब आपको क्या करना है, बस यहाँ से पीछे से इस तरह से पैनल को निकालना है और आपका पैनल अब बाहर निकल जाएगा। तो ये है इसका स्लाइडिंग पैनल। आपको इस तरीके से पैनल को स्लाइड करके देखना है कि पैनल स्लाइड कर रहा है फिर नहीं। अगर पैनल स्लाइड कर रहा है तो आपको ट्राई करना है तीसरा स्टेप। तो तीसरे स्टेप में आपको क्या करना है, गियर बॉक्स के लेफ्ट वाली साइड में आपको ये केबल दिखेगा। यही केबल आपका जो गियर सिलेक्टर लीवर है उसके साथ में कनेक्ट होता है। तो कभी कभी क्या होता है, जो केबल है जाम हो जाता है, सीज हो जाता है, जिसकी वजह से आपका जो गियर है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है। तो इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये 14 mm का आपको नट दिख रहा है, इस नट को आपको खोल लेना है। नट खोलने से पहले एक चीज़ का जरूर ध्यान देना, नट कभी कभी बहुत ही ज़्यादा टाइट होता है। अगर ज़्यादा जोर लगाओगे जो सिलेक्टर रॉड है यहाँ से टूट सकता है। उसके लिए आप क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस वाले लीवर को सपोर्ट कर रखना है, जिससे यहाँ पे ज़्यादा जोर ना पड़े। तो अभी मैंने गियर सिलेक्टर केबल को खोल करके निकाल लिया है। अभी आपको क्या करना है, गियर को शिफ्ट करके देखना है कि गियर अभी सॉफ्ट हो गया कि गियर अभी भी हार्ड है। अगर आपका गियर अभी भी हार्ड है इसका मतलब जो केबल है ये जाम है, इसको चेंज करना पड़ेगा। अगर गियर आपका सॉफ्ट हो गया हुआ है इसका मतलब जो गियर सिलेक्टर मैकेनिज्म है इसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो अभी मैंने इग्निशन को ऑन कर लिया है और अब गियर को शिफ्ट करके देखते हैं। तो अभी आप देख पा रहे हो कि जो गियर है कितने आसानी से शिफ्ट हो पा रहा है। इसका मतलब जो इसका केबल है वो बिल्कुल सही है, प्रॉब्लम इसका गियर सिलेक्टर में है। एक चीज मैं आपको और दिखा देता हूं कि इसका पार्किंग है कैसे रिलीज होता है। देखो जब इसको आप प्रेस करते हो तो देखना ये जो लीवर है व्हाइट वाला वो नीचे की तरफ जाता है, तब जाके आपका जो पार्किंग है वो बाहर निकलता है। जब तक इसको आप प्रेस नहीं करोगे आपका जो पार्किंग है वो बाहर नहीं निकलेगा। तो इसी वजह से मैंने आपको शुरू में बताया था कि जब प्लास्टिक टूट जाता है जिससे ये वाला वायर है नीचे नहीं जाता है और आपका पार्किंग नहीं निकलता है। तो जब सब कुछ सही है तो 95% चांस है कि जो ये वाला स्विच है ये खराब है। इस स्विच को हम लोग बोलते हैं पार्किंग न्यूट्रल स्विच। तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। चेंज कैसे करना है,
ये 14 mm का जो नट है इसको आपको खोलना है, याद रखना इस लीवर को आपको पकड़ के रखना है वरना यहाँ से टूट सकता है। दूसरा, ये जो 10 mm का स्क्रू है इस दोनों स्क्रू को खोल करके निकाल लेना है। तो ये मैंने जो इसका स्विच था उसको खोल करके निकाल लिया है। बस जो इसका वायरिंग का कनेक्टर है उसको निकालना थोड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि उसका जो लोकेशन है बहुत ही मुश्किल जगह पे है। मैं आपको कैटलॉग की मदद से इसके लोकेशन को दिखा दे रहा हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा पर ये निकल जाएगा। तो फाइनली मैंने इस स्विच को बहुत ही मुश्किल से निकाल लिया है। मैं आपको एक छोटा सा टिप्स देता हूँ उसको निकालने के लिए। आपको क्या करना है, पतला स्क्रू ड्राइवर लेना है, यहाँ पे लॉक आता है, इसको अंदर की तरफ डाल देना है, जिससे क्या होगा ये लॉक ऊपर की तरफ उठ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, एक और लंबा स्क्रू ड्राइवर लेना है, यहाँ पे साइड में लगाना है। लगाने के बाद सिर्फ इसको इस तरह से ट्विस्ट करोगे ना तो ये जो कनेक्टर है वो इधर से बाहर निकल जाएगा। फिर उसके बाद इसके पीछे में एक छोटा सा यहाँ पे लॉक है जो ब्रैकेट में फंसा होता है, उसको निकालने के लिए आपको क्या करना है, बस इस कनेक्टर को थोड़ा जोर से पुल करोगे, खींचोगे, ये कनेक्टर यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो ये है नया वाला स्विच। चलो इसको फिट करते हैं। तो ये मेरा नया वाला स्विच कंप्लीट हो चुका हुआ है। तो चलो अब ट्राई करके देखते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व होता है या फिर नहीं। तो ये मैंने इग्निशन को ऑन कर लिया है। अब मैं आपको गियर शिफ्ट करके दिखाता हूँ। ये देख रहे हो, ये एकदम पानी की तरह भाई आ रहा है जा रहा है। ये मेरा प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो गया हुआ। आप डैशबोर्ड में भी देख पा रहे हो, जब गियर सेलेक्ट हो रहा है तो इसका जो भी लाइट्स है वहां पे शो कर रहा है। चलो स्टार्ट करके ड्राइव करके देखते हैं। तो ये मैंने इसको स्टार्ट कर लिया, अभी ड्राइव मोड में डालते हैं और चलते हैं भाई लोग। देख पा रहे हो भाई कितना स्मूथ चल रहा है, आप देख पा रहे हो। मैं रिवर्स भी डाल करके दिखाऊंगा आपको। तो अभी मैं आपको रिवर्स में शिफ्ट करके दिखाता हूँ। ये मैंने डाल दिया रिवर्स गियर में। अभी आप देख पा रहे हो भाई रिवर्स में भी बहुत ही स्मूथ चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं। यानी कि प्रॉब्लम है वो 100% ठीक हो गया हुआ है। इन केस स्विच को चेंज करने के बाद भी अगर कोई गियर आपका काम नहीं कर रहा है तो यहाँ से आप नट को लूज करके इस ब्रैकेट को एडजस्ट कर सकते हो आप। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, इसका मतलब ट्रांसमिशन के अंदर में कोई न कोई बड़ा प्रॉब्लम हो चुका हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा वीडियो से। इसके अलावा भी चैनल पेज पे बहुत सारी वीडियो ऑटोमोबाइल के बारे में इसे आप जा करके देख सकते हो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में।